हाँ तो गाइज आज हम बात करेंगे जो कि हम हर एक मेडिसिन के रिलेटेड जो भी बीमारी होती है, जिस बीमारी में सिरप चलती है उसके रिलेटेड हम आपको ऑल इन्फॉर्मेशन देते हैं। बाकी कोई भी सिरप हो, टेबलेट हो या इंजेक्शन हो, किसी भी प्रकार की मेडिसिन को यूज करने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फैमिली डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें, वो बहुत अच्छा रहता है। बाकी हम तो इसके कोई भी मेडिसिन होती है हम उसके रिलेटेड आपको जानकारी देंगे। आपको यूज करने से पहले आप अपने फैमिली डॉक्टर से सलाह ले लें। ऐसा है कि हमारे वीडियो को देखकर आप किसी भी चीज़ को मेडिकल से अवेलेबल कर लें। बाकी उस सिरप हो या टेबलेट हो या इंजेक्शन हो, उसको लेकर डॉक्टर के पास जाएं, अपने फैमिली डॉक्टर हो या कोई भी। बाकी उससे उसका बारे में पूछें अच्छी तरह से, फिर उसको यूज करें। बाकी जिस सिरप या इंजेक्शन या टैबलेट या कैप्सूल कोई भी बताएं, हम बाकी अच्छी चीज़ के बारे में बताएंगे, ना कि कोई ख़राब सिरप हो, लोकल चीज़ ऐसे कोई हम आपके सामने इस वीडियो में नहीं बताएंगे। ठीक है, तो गाइज अपने फैमिली डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। बाकी जो कि हम एक एक पॉइंट अच्छी तरह से समझाते हैं हर चीज़ के बारे में, सिरप हो या टैबलेट हो या मेडिसिन। अभी तो फ़िलहाल हम सिरप के बारे में ही डिस्कस कर रहे हैं आपके सामने, जो कि आज हम लेकर आए हैं आपके सामने हनी टच सिरप। गाइज ये है हनी टच सिरप, 100% आयुर्वेदिक सिरप है और ये किस बीमारी में चलती है इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। ये बीमारी में चलती है किसी का कितना पुराना कफ जमा पड़ा हो पसलियों में कहीं भी, और कैसा ही खांसी हो, कितनी भी प्रकार की खांसी हो, आपकी ये सिरप लेने से इसमें 100% आराम मिलेगा आपको। बेस्ट रिजल्ट है इसका। और ये खाना खाने के बाद 2-2 ढक्कन लेनी होती है सुबह शाम, और जिसके ज़्यादा खांसी हो वो 3 टाइम लें। और इसको 8 साल से ऊपर ही यूज करें। 8 या 10 साल से ऊपर कोई भी यूज कर सकता है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी सिरप है, इसका रिजल्ट बेस्ट है। तो गाइज हमारी वीडियो को अच्छी लगे तो आपको सब्सक्राइब करना, शेयर करना, क्योंकि हम आपके सामने अच्छी अच्छी चीज़ लेकर वीडियो बनाते हैं, ना कि कोई ख़राब इन्फॉर्मेशन देते। बाकी अभी तो हमारी सिरप के ऊपर चल रही है। बाकी आगे आगे मेडिसिन है और भी हैं, बहुत हज़ारों मेडिसिन हैं, हज़ारों लाखों। बाकी अभी तो हम सिर्फ सिरप के ही बारे में डिस्कस करते आ रहे हैं जो भी वीडियो बनाई है। बाकी ये सिरप 100 ml में, और इसका प्राइस है 100, मिनिमम 120 या 110 रुपये में आपको अवेलेबल मिल जाएगी। और बाकी हमारी वीडियो स्क्रीन पर इसकी फ़ोटो लगी हुई है, इसको दिखाकर आप किसी भी मेडिकल से ये सिरप अवेलेबल कर सकते हैं। गाइज हमारी वीडियो पूरी वॉच करके ही अपनी किसी भी दवाई को ले सकते हैं। पूरी वीडियो वॉच किया करो। हम आपको एक एक इन्फॉर्मेशन, एक एक पॉइंट से समझाते हैं, क्योंकि हमारी वीडियो पूरी देखने से हर बात अच्छी तरह समझ में आ जाती है। ओके गाइज, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी गुड हेल्थ की सिरपें बताते हैं जिनका बेस्ट रिजल्ट होता है। बाकी अगर हमसे पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में अपना सवाल करिए, हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। ठीक है गाइज।
ओके गाइज, हम जल्दी लेकर आएंगे आपके सामने एक और वीडियो लेकर।